खर्राटे स्लीप एपनिया का एक सिम्टम है और स्लीप एपनिया यानी सांस पूरी तरह से ना आना जब आप सो रहे हों, तो इसमें बहुत लोग समझते हैं कि सिर्फ जो लोग ओवरवेट होते हैं या जिनको मोटापा होता है उनको ये तकलीफ़ होती है। लेकिन असल मसला ये है कि जब आप सही नहीं सोते और आपको खर्राटे आते हैं और ऑक्सीजन लेवल कम होता है जब आप सो रहे हैं, तो उससे आपकी बॉडी इतनी स्ट्रेस में आती है कि आपका वज़न बढ़ जाता है। इस बात को जहन में रखना बहुत ज़रूरी है।